करीमिन में गर्ज तफ़ावत नहीं लेकिन मुला की आजाँ और है सूफ़ी की आजा और है ये सिर्फ शेर नहीं है बल्कि इसके पीछे एक तारीखी पस मंज़र है यहाँ सूफ़ी से मुराद वह लोग हैं जो शरीय के जाहिर और बातन दोनों की परवाह करते हैं और दोनों पहलुओं पर अमल करते हैं और दोनों पर तवज्जा देते हैं और दोनों में कामिल होते हैं उनको सूफिया कहा जाता है एक शरीयत का जाहिर है और उसका एक बातन है मिसाल के तौर पर हम नमाज पढ़ते हैं तो नमाज का एक ज़ाहरी हिस्सा है वो ये है कि तहारत हो हमारे कपड़े पाक हों और जब नमाज में खड़े हों तो हम सीधे खड़े हों हमारे पाँव सीधे रखे हों जगह जो ना हमारा जो नज़र है वो मोजे सजदा की तरफ हो यानी सजदे की जगह की तरफ हो और हाथ सही बांधे नमाज को समेट कर सही तरह जो उसके ज़ाहरी अफ़ाल हैं वो अदा करें इसी तरह किबले की जानब बिल्कुल अमसीदे हों ये है नमाज के ज़ाहरी अफ़ाल इसी तरह नमाज के कुछ बातनी अफ़ाल होते हैं कुछ बातनी पहलू होते हैं वो ये है कि जिस तरह हमारा चेहरा और सीना किबला की जानब है हमारा ज़ाहिर पाक है कपड़े पाक है इसी तरह हमारा बातिन पाक होना चाहिए नीयत में खलास होना चाहिए नेक नीयति के साथ यकसुई के साथ हम इबादत करें और जिस तरह किबले की जानब बिल्कुल सीधे हैं तो इस तरह दिल का किबला दिल की जो डोर है वो अल्लाह ताला के साथ जुड़ी होनी चाहिए तो ये है बातनी पहलू जिस तरह हजरत शाह बेटा रहमत फरमाते हैं नमाज के बारे में एक शेर कहते हैं सिंधी में है कि जाजा पसी पाण ताता नाये सुजूद वजूद कोई तकबीर इस शेर का मतलब यह है कि जब तक अपने आप को देखोगे तब तक नमाज नहीं हो सकती मुकम्मल के नमाज के लिए तो यह है कि आप अपने वजूद को भुलाकर जब अल्लाह के यहाँ सजदा करोगे तो फिर नमाज कामिल होगी तो नमाज का मतलब भी यही होता है इबादत का कि हम अपनी हस्ती को भुलाकर अल्लाह के सामने इस आजी के साथ अब सजदा करते हैं कि हमारी हस्ती की कोई हैसियत नहीं है अल्लाह को ही इज्जत है तो यही इबादत जो है ना कामयाब होती है और यही इबादत कामिल है तो जो सूफी होता है उसकी नजर जो है ना बातिन की तरफ होती है आ, अमल में जो बातन होता है उसकी तरफ होती है और सूफी हमेशा ये कोशिश करता है कि दिल हमारा पाक हो दिल हमारा साफ हो दिल से अल्लाह रबालमीन की रजा उसकी मोहब्बत हमारे दिल में दाखिल हो सिर्फ ज़ायरी अफाल से हम चीज़ों को ना करें बातनी पहलू के साथ बातन के साथ चीज़ों को बेहतर करें तो सूफी का ये मतम नजर होता है और यहाँ पर ये जो शहर है इसमें जो मुला कहा गया है इससे मुराद भी वो लोग हैं जो जाहिर भी होते हैं जो सिर्फ चीज़ों के जायर को देखते हैं उनके बातनी पहलू को नहीं देखते बातन के अंदर जो हिमत अल्लाह ताला ने रखी है उसको नहीं देखते वो सिर्फ जर तक महदूद होते हैं इन लोगों की बात होती है जो जायर भी होते हैं यहां से उन उनमा की बात नहीं है जो सूफिया जो तसौफ के है न, राई है, जो है ना नाई होते हैं जो तस्व पर चलने वाले जो है ना अमल के बातिन को दीन इस्लाम का जो बातिनी पहलू है उसको देखते हैं उन उनमा की बात नहीं हो रही तो सूफी और मुल्ला इन दोनों में जो है ना बहुत बड़ा फर्क है जो भी मुल्ला है और हकीकी सूफी है इनमें बहुत बड़ा फर्क है सूफी और मुल्ला के दरमियान एक मतमा नज़र का फर्क भी है मतमा नज़र का मतलब ये है कि सूफी हर एक बात को बड़ी गहराई के साथ देखता है जो मुल्ला होता है जो ज़ाहिर बी मुल्ला वो किसी भी चीज़ के सिर्फ ज़ाहरी पहलू को देखता है जबकि जो सूफ़ी होता है वो बातिनी पहलू को देखता है और इस तरह जो है एक ऐसी बात जो बज़ाहिर मनफी नज़र आती है जो बज़ाहिर ग़लत नज़र आती है उससे भी सूफ़ी जो है ना अच्छी हिमत तलाश करता है उसमें जो है न मसबत पहलू को तलाश करता है जो सूफी होता है दुनिया में जो कुछ हो रहा है अगर जो उनके साथ गलत भी हो जाए तो उनकी सोच इतनी बड़ी होती है उनका ज़रफ़ इतना बड़ा होता है कि उनके साथ अगर कोई गलत रवैये से पेश आ जाए तो उसमें भी एक अच्छा रवैया या अच्छी चीज़ निकाल लेते हैं जिस तरह बायजीद बाबस्तमी रहमत लाई के बारे में मशहूर है कि आप एक मरतबा किसी गली से गुजर रहे थे कुछ साथी कुछ जो आपके मुरीदीन मुतवसिल भी आपके साथ थे तो इसी तरह वहां जो है ना गली में एक घर था जो डबल फ्लोर था ऊपर कोठे से किसी ने जो है चूले के चूले की जो खाक है यानी चूला जलाते हैं जो खाक नीचे रखते हैं उसमें कुछ अंगारे वगैरह भी थे बुझी हुई खाक वो ऊपर से किसी ने फेंकी उन्होंने भी नहीं देखा कि नीचे लोग हैं तो वो पूरी की पूरी आपके ऊपर आकर गिरी जब ये आपके ऊपर गिरी तो इस पर भी आपने जो है ना सुबहान अल्लाह वल्हमदुल्ला

तो मैं तो खुद को आग का मुस्तक समझता हूँ तो जो अल्लाह के नेक बंदे होते हैं, वो अपने आप को कम तर समझते हैं जो कम तर समझता है उसके साथ कितना भी कोई गलत रवैया भी अख्तियार कर ले तो वो उसमें भी उस फेल के अंदर जो लोगों ने उनके साथ गलत रवैया अख्तियार किया उसमें भी मुस्बित पहलू निकाल लेते हैं तो ये फ़र्क होता है सूफी और मुल्ला के अंदर हजरत सर सक्ती रहमत एक बार कुछ लोगों के साथ बैठे हुए थे कि वहां से एक बारात गुजरी और वो बारात में जो ना ढोल ढमक के बाजे वगैरह शेनाइया वगैरह बजा रहे थे गाने गा रहे थे और अयाशियों में इस तरह गुजर रहे थे तो हजरत सईस की रहमत आल को किसी ने कहा कि हजरत इनके लिए जो है ना आप जो है बदुआ करें इन लोगों ने हमारा जीना आराम कर रखा है ये हर आए दिन जो ना मस्जिद देखते हैं ना जो ना मदरसा देखते हैं ना कोई महफिलो मजलिस का तकाजा देखते हैं हर जगह पर इस तरह गाने बाजे शेनाइयाँ करते रहते हैं तो आपने हाथ उठाए और आपने दुआ की कि अल्लाह जिस तरह दुनिया में हंस रहे हैं आखिरत में भी मौला इनको इसी तरह हंसाता हुआ रखना तो लोगों ने कहा हजरत हमने तो आपको कहा था हिदायत की दुआ करें आप उनके लिए हिदायत की दुआ करें आप ये कह रहे हैं कि अल्लाह क्यामत में भी इस तरह इनको हंसता हुआ रखना तो हजरत सरी सख्ती रहमत ने फरमाया कि भाई देखो आखिरत में जो भी हंसेगा अल्लाह जिसको खुश रखेगा उसको हिदायत भी तो देगा बगैर हिदायत के आखरत में भला कोई खुश हो सकता है तो अब आप इस बात का अंदाजा लगाएं कि हजरत सरी सख्ती ने यह भी नहीं कहा कि इनका यह फैल गलत है या अल्लाह इनको हिदायत दे इस फैल से दूर कर दे इनको तोफीक दे ये नहीं कहा बल्कि यह अल्लाह कहा कि इस तरह जिस तरह दुनिया में हंस रहे हैं आखिरत में भी इनको हंसता हुआ रखो तो ये होता है सूफी ये होते हैं वो आरिफीन जो हर चीज के बातनी पहलू को देखते हैं और इस तरह इसी वजह से और यही वजह है कि लोग इनसे मुतासर होते हैं लोग इनके किरदार से मुता होकर दीन इस्लाम की तरफ आते हैं तो सूफिया कराम का हमेशा यही